दोस्तों आए देखते इंडिया के टॉप 5 लाउडेस्ट कार जिनकी आवाज सुनकर आप भी हैरान होने वाले हैं। नंबर 5 की लाउडेस्ट कार है बुगाटी चिरॉन। नंबर 4 की लाउडेस्ट कार है लैम्बोर्गिनी अवेंटाडोर। नंबर 3 की लाउडेस्ट कार है पोर्श। नंबर 2 की लाउडेस्ट कार है मस्टैंग जीटी। नंबर 1 पर है टोयोटा सुप्रा। दोस्तों अगर आपने हमारा ब्लॉग नहीं देखा तो लिंक कमेंट बॉक्स में पिन है।